حرمت رسول پہ جان بھی قربان ہے, حرمت رسول پہ جان بھی قربان ہے. قابل احترام بزرگ و عزیز نوجوان دوستو ساتھی, ہمارے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں کل ہم نے سنا تھا کہ نبی علیہ السلام کے نسب کو تین حصوں میں بانٹ سکتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت اسماعیل علیہ السلام تک, حضرت اسماعیل علیہ السلام سے عدنان تک, پھر عدنان سے ہمارے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک. اس میں کئی اہم شخصیات تھیں, ان کے حالات کے بارے میں بہت مختصر سا, ہر ایک کے بارے میں کچھ کچھ باتیں اس مقصد کے لیے بتایا گیا تھا کہ نور نبوت منتقل ہونے کی وجہ سے اس کا کیا اثر ہو رہا تھا نبی علیہ السلام و السلام کے قربوں میں, ان کے اصول آبا و اجداد میں کیسی پاکیزگی تھی. اب ایک سوال, نبی علیہ السلام و السلام کے پردادا ہاشم جن کا نام ہے, ان کے نام کی وجہ کیا اور ان کی کیا حالات ہیں؟ اس سوال کا جواب, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا کا نام ہاشم, ہاشم اس کا معنی کیا؟ روٹیاں توڑنے والا. روایتوں میں, تاریخ کی روایتوں کے اندر لکھا ہوا ہے, ہاشم مکہ المکرمہ کے متولی کے جیسا, پورے شہر کے ایک پٹیل صاحب کے جیسا, ایسا زبردست آدمی تھے, لوگوں کو لے کر چلنے والے, بڑے متحمل نیک قسم کے. ایک مرتبہ مکے کے اندر قحط بہت زیادہ تکلیف, دانے دانے کے لیے لوگ ترس گئے. ان کے بارے میں ہے, یہ ہاشم اپنی جو ذاتی پیسے میں پورا سرمایہ پورا کا پورا جمع کر کے وہ لے کر گئے اس زمانے میں, جو ملک شام فلسطین کے جو علاقہ ہے نا آج کا, اس علاقے میں گئے تھے. وہاں جا کے وہاں سے گیہوں خریدے, آٹا خریدے, اس کو لے کر آئے مکہ المکرمہ, یہاں آ کر اس کی روٹیاں بنائیں, شوربہ بنائیں, روٹیوں کے ٹکڑے کر کے سرید, ایک خاص غذا ہے نبی علیہ السلام کو السلام کو بھی پسند ہے, سرید اسے بولتے ہیں, ہمارے اس کے حساب سے بولنا ہے, روٹیوں کے ٹکڑے کر کو شوربے میں بھیگنے رکھ دینا, اچھی طرح سے بھیگ جانے کے بعد اسے کھانا. سرید حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے بعد سرید غذا سب سے پہلے بنانے والے ہاشمی تھے. پورے مکے والوں کو جو قحط کی وجہ سے بھوکے تڑپ رہے تھے, ان سب کو پورے مکے والوں کو کھلایا. یہ معمولی بات نہیں, آج وہی فلسطین کے بچے ایک مٹھی آٹے کے لیے ترستے ہیں, تڑپتے ہیں ایک ایک بوند پانی کے لیے, یہ الگ بات ہے. لیکن اس زمانے میں دیکھو, وہاں سے فلسطینی سے آٹا گیہوں سب خرید کر لایا گیا تھا, سب لوگوں کو کھلایا تھا. انہی ہاشم کے بارے میں ہمارے لیے کتنے سبق ہیں, اس کے اندر ان کے بارے میں آتا ہے ایک رسم, ایک رواج, غلط رواج مکے کے اندر کا, جس کو احتفال بولتے ہیں. ہمارے لیے بہت اہم میسج ہے اس کے میں بولتا ہوں. میں کیا کرتے تھے مکے کی سٹی کے اندر, ایک آدمی لوگوں کے پاس قرض لیا, قرض لیتے کبھی ان کے پاس, کبھی ان کے پاس, کبھی ان کے پاس. اب نوبت کی آ گئی, حالت میں آ گئی کہ دے نہیں سکتا, بیمار ہے, معذور ہے, کوئی بھی ریزن کسی وجہ سے قرض چکتا نہیں کر سکتا, واپس ادا نہیں کر سکتا, یہ حالت نوبت آ گئی ہے. اب کیا سب گاؤں والے مل کر گاؤں کے باہر اس کو بھگا دیتے, بالکل ویرانے میں, سنسان علاقے میں, کوئی کچھ انسان نہیں, ویسی جگہ میں جھوپڑی ڈال کے انہیں مارا, وہاں چڑھنا, سڑنا, مر جانا, کون بھی پوچھنے والا نہیں رہتا. یہ ہاشم پہلے سے چلتا تھا مکے کے اندر, یہ تو سب لوگوں کو جمع کی, جمع کر کے لوگوں نے, دیکھو میں ایک بات تم کو بتانے والا ہوں, تمہیں وعدہ کروں عمل کرو گے تب میں بتاؤں گا, نہیں تو نہیں. لوگ بولنے لگے, ایک آواز ہو کے سب لوگ بولنے لگے, دیکھو آج تک جو بھی آپ بولے اس میں ہمارا فائدہ تھا, سب اچھی رائے, اچھا فیصلہ ہی آپ کا ہوا ہے, آپ بولو ضرور کرنے کے لیے تیار ہیں, بسرو چشم قبول ہوئی, ہم بالکل دل و جان سے تیار ہیں, آپ بتائیے تو صحیح. ہاشم نے کہا, دیکھو ہمارے قوم کا برادری کا ایک آدمی جب مجبور ہو جاتا ہے قرض دینے سے عاجز آ جاتا ہے,
ऐसे वक्त में हम दरिंदों के जैसा उसको उठा के बाहर फेंक देना, कैसा भी खा पी भूखे मर तड़प ऐसे सड़कर चलेगा, ऐसा उठा के फेंक देना खुद मेरे और आपके लिए, हम गांव वालों के लिए शर्म की बात है, हमारे लिए हया की बात है कि हमने कहा एक आदमी जब जरूरतमंद है उसकी जरूरत पूरी नहीं कर सके, हम मस्त खाते पीते हैं, ये हमारे लिए शर्म की चीज है। लोग पूछे कि क्या करना चाहिए, उन्होंने कहा देखो उनके अंदर मालदार भी है गरीब भी है, कोई मालदार हर एक मालदार घराना एक गरीब घराने का जिम्मा ले लें, एक एक मालदार घराना गरीब घराने का जिम्मा ले लें। मिसाल के तौर पर गरीब घराने में एक बच्ची है, मालदार ये फैसला कर ले कि मेरी बेटी की शादी भी उस गरीब घराने की बच्ची की शादी भी मेरा जिम्मा हो, मैं कराऊंगा, मेरे बच्चे के कॉलेज की स्कूल की फीस पढ़ाई का क्या क्या खर्च है, एक गरीब खानदान का एक बच्चा उसका जिम्मा ले लें, मालदार उसके भी स्कूल की कॉलेज की फीस मेरे अपने बेटे के करने की तरह मैं उसका भी कर लूंगा, एक अजीब निजाम, मैं हमारे जमाने के पास आपको समझाता हूँ। उन्होंने ये कहा हर एक मालदार फैमिली एक गरीब फैमिली को गोया गोद ले जैसा तब तो एक बोली जिम्मा ले लेना खर्चा, तो ऐसा ही हुआ। अजीब मुआशरा पूरे सोसाइटी को खूबसूरत बना के छोड़ दी। हमारे प्यारे आका सरदार जी देखो आपकी बरकत से याद रखिए, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से मदीना हिजरत करके आए, मुहाजिर सहाबा के पास कुछ भी नहीं, अल्लाह कुरान में कहते हैं लिल फुकारा मुहाजिरीन अल्लज़ीन उफ़िजु मिन दियारिहिम, जो हिजरत करके आए फकीर थे कुछ भी नहीं उनके हाथ में, पूरी लाखों की प्रॉपर्टी पूरा मक्के में है, वो सब छोड़ को जाने के लिए कंडीशन लगा देना खाली हाथ जाना हो मदीना मुनव्वरा, मुहाजिर सहाबा आए हैं खाली हाथ, अंसारी जो मदीने के अंदर है उनके पास है खेत बाम है, जोड़ दिया अल्लाह के नबी, एक एक मुहाजिर को एक अंसारी के साथ जोड़ दी, मुआखा भाईचारे की तैयार बैलेंस सोसाइटी के अंदर बैलेंस करने के तरीका हमारे नबी की वही तो करके, हमको समझना इस्लाम का मिजाज चेंज, जिसके पास है वो ये समझे कि मेरे पास जो अल्लाह दिया एक्स्ट्रा दिया ना वो उसका मिला कुछ दिया है, उस मोहताज का भी मिला कर मेरे पास दिया है, मैं वहाँ खर्च करे तो अल्लाह मुझे देने का देगा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही नाजिल हुई घबरा गए थे, चले गए घर को चादर उड़ाओ जम्मी होनी जम्मी होनी हुई मुजम्मिल, इसी वजह से अल्लाह के नबी के नामों में से एक नाम मुजम्मिल, एक किताब भी है सीरतुल मुजम्मिल बड़ी बेहतरीन सीरत की किताब। खैर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए अम्मी जान खदीजा रजी अल्लाह अन्हा जो बातें बोले ना उनमें नई बात बुखारी शरीफ की पहली हदीस तसल्ली देते हुए बोले कि देखो इन्नका तक्सिबुल मालूम व तहमिलुल कल्ला, जो मुआशरे में गरीब हैं मजदूर हैं बेवा हैं यतीम हैं ऐसे लोगों के लिए तुम्हें कमा को उनकी मदद कर दे, तुम ना अल्लाह जाया नहीं कर रहे, अल्लाह तुम ना जाया नहीं करेगा, क्या हिकमत समझ में आती है, देखो कौन दूसरों की मदद करता है कि अल्लाह कभी भी उनको जाया नहीं करे। आज मैं और आप पूरी दुनिया में मुसलमान जाए बर्बाद इसलिए होते हैं कि उनको दूसरों का दर्द नहीं, दूसरों की फिक्र नहीं, ख्याल नहीं। बोलता नहीं फिर भी बोलता हूँ, गुजरात में बहुत पहले फसाद हुआ था, उस वक्त किताबों में बात आई कई सारे रीजन वजूहत, उसमें से एक वजह है एक तरफ मालदारों का एरिया इधर गरीबों का वो गैर मुस्लिम गैर मुस्लिम, ये मालदार जो गुजराती जो मालदार थे ना मुसलमान हजारों में लाखों में बात बात पर फंक्शन दावत हजारों में जबरदस्त बिरयानी से लेके हर चीज का इंतजाम होता, और जब हो जाता उसको ले आके उनके खाने पीने की पूरी चीजें ले आके वहां नाली में बहाते, नाली के इस तरफ एरिया है गरीबों का गैर मुस्लिम पूरे। आज जो फिरका परस्त जो ताकत है ना वो उस वक्त से उन लोगों के पास पहुंची, थोड़ी बहुत मदद करके उन मुसलमानों को बता बता के नफरत का बीज उनके दिलों में बो दिए, देखते हैं नेता फसाद में ये गरीबों में पहले खड़े थे मारने तोड़ने बर्बाद करने में ये लोग खड़े थे पहले, नहीं डराने के लिए कि दूसरे किसी मकसद के लिए नहीं बोलता हूँ, कई सारे रीजन उनमें से एक रीजन ये भी सामने आया, अकलमंद समझदार वो मुसलमान जो एक वाकया हो गया तो उससे सबक ले लेना। आज हमें गरीब मुसलमाना मालदार मुसलमानों से नफरत करने की हालत, जब मैं इजाजत दे तू मार को हमला कर को लूट लेंगे तो लूट लेंगे, तीन नफरत मुसलमान मालदारों से गरीब मुसलमानों को, गैर की तो बात दूर की,
खैर की बात मैं करता चला, वो तो दूर की बात, हमें ऐसा हमारा चला हुआ गाड़ी में जाने से लेकर खाने पीने की चीज़ों में, होटल में बैठने में, ऐसा कुछ भी ज्यादा नहीं रहने की जरूरत, पैसा आने में ऐसा उड़ के दिखाना, ऐसी शान मार के दिखाना कि सबको नफरत आती मुसलमानों के ऊपर, नफरत आए जैसा हमारा चाल चला हुआ। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ सिर्फ, हम मुसलमान मालदार मुसलमान गरीब मुसलमानों का ख्याल करें, ज़कात वगैरह के जरिए से ऐसी बखालत आज कैसा भी करके ज़कात निकालने से छुटकारा मिल गया तो अच्छा रहना, उनके हजार बेटी चोटी का जोर लगा के कोशिश करके देखते इतना निकालना ना था, तभी रास्ता है क्या बचाने के रास्ते में। हमारी बखालत पूरे अपना एक पूरे कौम को रुसवा करके छोड़ दी, हम गरीब गैर मुस्लिम उसका भी ख्याल करना, ज़कात तो दे नहीं सकते, ज़कात तो गैर मुस्लिम को दे नहीं सकते, दूसरे नकली सदक़ा दे सकते। हम इस घर में काम करने वाली औरत है, हमारे माते हैं काम करने वाले, हम दुकान वाले हैं फैक्ट्री वाले हैं, हमारे पास हमारे ताल्लुक में गैर मुस्लिम है, किसी दिन एक दिन इफ्तार के सामान उसे दे दिए, यानी खाने के बाद बचा हुआ नहीं, वो तो देते ही देते, वो अलग बात है, फ्रेश ताज़ा उसको एक दिन दे दिए, करीब करने के लिए, दिल में उनसे मोहब्बत पैदा करने के लिए, नफरत का जो बहुत बड़ा खड़ा खोद दिया गया है, बहुत बड़ी खाई दरमियान में हो गई, उसको कम करने के लिए जरा तो हो सकता हमारे साथ बात दूसरी तरफ चली जाती है। मैं पहले सवाल का जवाब ये दे दिया, परदादा का नाम, नाम का माना क्या और उनके हालात। नंबर दो, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा, दादा का नाम क्या, दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब, ये नाम नहीं असल में, खैर उनके हालात क्या। ये हाशिम जो है ना, इनका निकाह हुआ था मदीना मुनव्वरा की एक औरत से, और उनके पास बोले थे कि मेरे बच्चे की तरबियत मदीने में छोड़ दी गई, खैर बोले थे वैसा छोटा नहीं था, लेकिन जब इनका इंतकाल हो गया, हो जाने के बाद इनके बड़े बेटे छोटे बेटे को बुलाकर मदीना से मक्का को आते हैं, वो आने के वक्त रास्ते में ये छोटे बेटा रास्ते में मिट्टी धूल ये हुआ, उस भी हमको खराब हालत हो गई इनकी, बड़े भैया ही ना अच्छा ठीक ठाक है, बड़े भाई छोटे भाई के साथ में लेकर आते हैं, लोग देखो क्या समझ के वो जमाने में गुलाम इंसान को गुलाम बना को बेचने का था, लोग बोले ये मुत्तलिब बड़ा भाई का नाम, बड़े भाई को लोग क्या समझ गए ओनर सका है उसका, गुलाम सका नहीं है दूसरा, अब्दुल मुत्तलिब को वैसा नाम पड़ गया उनका, यानी मुत्तलिब का गुलाम, हालांकि गुलाम थे उनको आज़ाद थे। खैर ये हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा, इनके भी अजीब हालत थी, वो ज़माने में शराब नहीं सो घर नहीं, शराब पिया नहीं सो मर्द बना नहीं होती, वो हालत थी, रोक टोक करने को कुछ नहीं, लेकिन एक खतरा शराब कभी भी नहीं पी कोई, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा शराब के खरीद कुछ नहीं, बुतों को पूछने का आम रिवाज था, कभी भी बुत को पूछ को नहीं, अल्लाह नूर नबूवत जिनके अंदर वैसा बचाते हुए आए, अल्लाह अजीब किस्म में अल्लाह इंतजाम किया था, तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा कभी भी पूछ को नहीं, कौन सा गलत काम भी कर को नहीं, इनके वास्ते से मक्के वाले दुआ करें तो दुआ कबूल हो जाएगी, तब भी कौन सा इमरजेंसी सिचुएशन आए तो भी अब्दुल मुत्तलिब का वास्ता कर अल्लाह वास्ता दे मुझे तो दुआ कबूल हो जाएगी। यमन का वो आया था ना अबरहा, अपनी जगह यमन में बहुत ज़बरदस्त एक इमारत बना दिया था, पूरी दुनिया के लोग यहाँ जाना उसे घर को ख्वाहिश करने होंगे, इतना लाखों का करोड़ों का खर्च किया था, उसके समझदार लोगों से बोले नहीं नहीं वो चांस नहीं, मक्का उसकी मोहब्बत पूरे दुनिया वालों के दिलों में है, वो है यहाँ आने चांस नहीं, मक्का के साथ यहाँ जाना लोग अगर को ख्वाहिश कर गया। जब लोग राय दिए गुस्से में आए हैं, जहाँ पर आज नहीं उसे तोड़ कर रखता तुम लोग मैं काबा तो मुनकदिम करता तुम करता नहीं, तुम न रहे बस न बजे बस नहीं, क्योंकि वो नहीं चले तो लोग यहाँ जान गए, इसकी ये ख्वाहिश थी। आया अब्दुल मुत्तलिब, उनकी निगाह जब काबा पर पड़ी अजीब किस्म का नूर निकला, उन्होंने उनकी बचाने वाला है ये काबा का जो रब है ना उन्हें इसको बचा लेगा, चले गए थे वहाँ से, नबी अली सलातो वसलाम का वो नूर उनके अंदर था। खैर मैं ये बोलता था इनकी ये हालत, खैर जब इनका निकाह हुआ एक कौम के साथ लड़ाई हुई, छोटी सी लड़ाई, वो लड़ाई में सामने वाला आर दिलाते हुए गुस्सा दिलाने के वास्ते क्या बोल दिया, क्या भी बच्चे की क्या मेरी बात करने आ जाएगी, तुम जो इनको गुस्सा आ गया सीधा काबतुल्ला के पास गए, अल्लाह के पास हाथ उठा के दुआ करें कि अल्लाह मुझे बच्चे दे, अल्लाह औलाद दे, अल्लाह एक भी दो भी दस बच्चे मरद बच्चे दस हुए, कोटे में उन्होंने मन्नत मान ली तो मुझे मरद बच्चे दिया तो ये बेटा मैं काबतुल्ला के पास सभा करूँगा तेरे वास्ते, तेरे वास्ते कुर्बानी कर दूंगा, मैं
मन्नत मांगने का मान लिए थे, 10 बच्चे हो गए, अपने बच्चों को समझदार हैं पूरे अकलमंद, उनको बिठा के बोले मैं ऐसा मन्नत मांगा था, पूरे बच्चे बोले हमें तैयार नहीं था, हमें से किसे जमा करना गलती करो, कुर्बानी देना गलती, हमें सब तैयार नहीं है, अब क्या करें, ठीक है ऐसा करेंगे सब तैयार नहीं, थोड़ा चिट्ठी कुल कर लेंगे उनके सबके नाम वाले को कुल कर लेंगे। सबसे छोटे जो लड़का हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बा अब्दुल्ला उनका नाम आता है, दोबारा करें उनका स्नान, फिर तीन दिन उनका स्नान, मक्के वाले सारे के सारे टिका लिए अब्दुल मुत्तलिब को नहीं, तुम्हें छोटे बच्चे को क्यों, उन्होंने नबूवत उनके अंदर में ना अब्दुल्ला की आंखों को चेहरे को अखलाक को देखकर पूरे मक्के वाले इतना मुतासर हो गए थे, इतना मुतासर हो गए थे, पूरा कुरैश कोई भी सब के सब तैयार थे, मेरा दामाद ही बन के अच्छा रहता ना, जो जो भी बेटी रखे हैं उन्होंने सब तैयार थे इनको दामाद बनाने के वास्ते, तो सब रोक लिए अरे नहीं तुम्हें इनको दबा कर करो ना, क्या करते वहाँ एक माँ भी एक औरत कहानी ना करके भी बोलते उसे पास किताबों में, खैर उनके पास जाकर मशवरा करें, देखते हैं जाकर बोले बोले तुम उन्होंने पूछे तुम लोगों के पास एक आदमी दूसरे आदमी को मार कर तो बदले में क्या देते हैं, एक कौम दूसरे कौम को मार करें तो बदले में क्या देते हैं, तो बताया गया 10 ऊंट देते हैं, 10 ऊंट, अच्छा ऐसा करो 2 चीटी नाम लिखो, 1 चीटी में अब्दुल्ला और 1 चीटी में 10 ऊंट, 10 ऊंट करो लिखते रहो 10 कैमल्स कर, कुल कर डाल क्या आता है कि अगर अब्दुल्ला का गुलाम आ गया तो अभी 10 ऊंट बढ़ा दो, फिर भी अब्दुल्ला आए तो और 10 बढ़ाते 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 जाओ, कब तुम ऊंट का नाम आना है कि कितने ऊंट जमा कर दो, बराबर हो जाएगा वो तुम्हारी मन्नत पूरी हो जाएगी, वैसा किया गया 10 ऊंट इधर अब्दुल्ला को बताए तो अब्दुल्ला का नाम, फिर 2 चीटी अब्दुल्ला 20 ऊंट, ऐसा करते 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 एक तरफ 1 चीटी में अब्दुल्ला और 1 चीटी में 100 ऊंट है, शुरू कर दें अब नाम आया ऊंट का, 100 ऊंट को जबा किया गया, हम इस वास्ते उनको जबा करना था सो अब्दुल्ला को उनके बदले में 100 ऊंट मन्नत पूरी हो गई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलेंगे अना इब्नु ज़बीह खैर, मैं वो ज़बीह का बेटा, एक तो हजरत इस्माइल अलैहि सलाम सलाम के औलाद दोनों भी ज़बीहुल्लाह, एक उनके अब्बा अब्दुल्ला भी, तो इनके अब्बा भी ऐसे इनका निकाह हुआ, निकाह होकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेड में है, एक मुल्क शाम का सफर से वापस आ गए थे, सफर से वापस इन्हें अब्बा का इंतकाल हो गया, हमारे प्यारे अब्बा सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सूरज पूरे आलम की तारीकी को ख़त्म करने के लिए हिदायत का जो सूरज तुलू होने से पहले पहले हमारे नबी यतीम हो गए, अभी पैदा भी नहीं हुए थे, हजरत आमीना हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी का नाम, उनके दादी का नानी का नाम बर्रा फातिमा, मैं वो तस्वीर में जाकर बहुत शक में आ गया, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी आमीना वो कहते हैं पेट में था ना बच्चा कभी भी मुझे तकलीफ छुई नहीं थी, उलमा बोलेंगे ये वो नबी जिसने पूरी दुनिया को टाड़ी दी, अल मुस्लिमू मन सलीम अल मुस्लिमू न मिन लिसानी व यदीही, सच्चा मुसलमान का तो कौन से इंसान को भी तेरी जुबान से तेरे हाथ से तकलीफ कुछ नहीं होना पड़ा, वो नबी वहां से शुरू कर दिए, पेट में अम्मी के पेट में हृदय वक्त तकलीफ नहीं थी, जरा भी तकलीफ नहीं थी अम्मी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अप्रैल के दिन अंग्रेजी के एतबार से अप्रैल के 21 पर 2 तारीख 577 ईस्वी, आज 2020 पर 4 बजे तो 577 ईस्वी में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे आलम के लिए जो सूरज जो हिदायत का सूरज ये शुरू होता है रबीउल अव्वल की 9 तारीख पीर का दिन था, सुबह सादिक एक तो जैसा हमारे फजर का वक्त शुरू होता है ना सुबह सादिक और इशराक का वक्त होता तो सूरज शुरू हो जाता है, सूरज का तुलू सुबह सादिक के दो के बीच में इशराक के वक्त के करीब करीब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए, ये नूर ये वजूद में आए, ये पूरे आलम के ये रहमत ये वजूद में आए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके दादा नाम रखे थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने उनके दादा के औलाद ये तो हमारे नबी के अब्बा अब्दुल्ला और दूसरे अब्बास हमजा रजी अल्लाह अन्हु बहुत मशहूर फेमस सब जानते हैं, दूसरी तरफ कुफ्र में अबू लहब अबू जहल तक ऐसे भी पूरे फेमस बेटे पूरे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके दादा नाम रखे मोहम्मद मोहम्मद, ऐसा लगता ये नाम शुरू तारीख इंसानियत से
हमारे नबी के आने के वेटिंग में था, इंतजार में था, इनको एक ही चीज इनाम सूट होता है। हमारे नबी के आते ही फौरन ये नाम आ गया मोहम्मद। कुन्नी अरब में ये अरबी लफ्ज थे, मोहम्मद वो जिसकी बार बार तारीफ की जाती है वो इंसान। ये नाम उनके जहन में अल्लाह डाले, नहीं तो अरबी बोले कौन भी रख सकते थे, हमीदा या मोहम्मद तो तारीफ करना उससे बना तो कौन भी रखवा दे जाता, रखे थे कौन भी, अल्लाह बचा कर रखे थे वो नाम मोहम्मद। उन्हीं नाम रखे उनका नाम अहमद बन पैदा होते हैं। तारीख बहुत सारी बातें हैं, पैदा होने के वक्त क्या हुआ, उन्होंने कैसा दिन क्या करे हुजूर, बहुत सारी बातें हैं। शाक में तीन चार दिन अम्मी के पास दूध पिए, उसके बाद अबू लहब की बांधी सुबई बा उनके पास दर दिन दूध पिए। अरब के दस्तूर के मुताबिक बाहर से खेलों से एक सिटी में बोले तो सिटी के आस पास से औरत आते, आपको सिटी में रहने वाले खानदान के बच्चों को लेकर जाते खेड़े में जाता है, तो एक साल दो साल दूध पीला को दूध छुड़ाने के बाद बच्चे को ले आकर दे दे। सिटी वाले भी इसे चाहते थे, सिटी वाले क्या करते उन लोगों को अनाज उसका क्या मुआवजा देना ही ले जाते, खेड़े वाले आकर ले ले जाते दूध पिलाते अपने पास रखकर अरबी अच्छा यानी मादरी जुबान बोलते ना मदर टन अच्छा साफ बोलना सिखाना अच्छी खुशगवार हवा। सिटी के अंदर कई किस्म का वो धूल ये आजकल के फैक्ट्री का धुआं ये सब रहता है, खेड़े में चले गए तो खुशगवार हवा ताज़ा अच्छा जिसम भी सेहत भी पूरी की पूरी ज़बरदस्त रहना होती है, क्योंकि ये टाइम माइंड टाइम ये बच्चे का ये दो साल तीन साल का है ना, ये बहुत ज़्यादा हमें ख्याल करना सोचे यहाँ रेडी हो गए तो उन्हें कितना उल्टा हो गया तो फिर घंटे चलता हो वहाँ अगर बेकार करके छोड़ दें तो इधर उधर की चीज़ें केमिकल की खला खला को खत्म पूरी जिंदगी में दवा खला को दवा में जिले रहेगा वो। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने के लिए कई सारे आए थे ना, उसमें से हलीमा सामी खुद रू बोलते मैं आने के वक्त में मेरा ऊँट बहुत स्लो चलती, मेरी ऊँटनी एकदम स्लो चलती थी, आए बच्चे को ले लिए। जब हमें निकलते हैं वापस रास्ते में एक जगह टेंट डाल के रुके हैं, मेरे शौहर बोले क्या हलीमा तेरी ऊँटनी के थक में दूध सही था इतना दूध आ गया है और मेरी ऊँटनी इस बार बहुत तेज चलती है। अरबी के शहर में है हुजूर दूध पीने गए थे कि सबको पिलाने गए थे कि मालूम नहीं होगी क्या हुआ ऊँटनी में दूध आ गया, ऊँटनी तेज जाती है, जिस इलाके में थे ना वो इलाका एकदम पंचर पट्टी नहीं अहद का इलाका, हुजूर वहाँ पे हलीमा सादी है कि जितनी बकरियाँ थी पूरी बकरियों के थनों में अच्छा दूध आता है खूब दूध आता है। लोग हम बोलते थे कहते हैं हलीमा सादी अपनी ऊँटनी को अपने बकरियों को कान चढ़ाते कि मांझा को चढ़ाओ अच्छा दूध आते तब भी नहीं आता था दोस्तों। नबी अलैहिस्सलाम की बरकत को अपनी आंखों से देखते थे, वो पूरी फैमिली देखी दो साल मुद्दत पूरी हुई, एक तरफ छाती में खुद उनका अपना बेटा भी है हलीमा सादिया का, एक छाती नबी अलैहिस्सलाम और एक छाती में उनके अपने बेटे जो खास हुए भूल कर कभी चेंज कर वो बदल को रखते तो दूध नहीं पीते थे। आज हमें इतने बड़े बड़े हो जाओ बड़ा बड़ा दावा करते भाई कहाँ प्रॉपर्टी में मार उठाने में, बड़े भाई छोटे भाइयों का हाथ मार उठाने में, भाई बहनों का हाथ मार के खाने में रत्ती बराबर भी किसी ने भी शर्म की झिझक नहीं उन लोगों को, लेकिन हुजूर दूध पीने के वक्त में भाई कहाँ रत्ती बराबर में एक कतरा दूध नहीं पीते थे बदल के रखती है। दो साल पूरा हुआ ले जाएगा आपको दे जाने फायदे के मुताबिक दे जा रहे वापस चले गए ना फिर भी वो बरकत मिस करते हैं। रिवायतों में आता वापस आए आपको दरख्वास्त करो ले लगे अभी एक दो साल में रिक्वेस्ट बना दें अभी ले लगे तीसरा साल वहाँ ही हुजूर एक बार बहन के साथ धूप में जाते वक्त अगर हुजूर अलैहिस्सलाम के सर में आते हुए बहन देखती अम्मी के पास में अम्मी मेरे भाई के ऊपर धूप पड़ती थी इन्हों काम गए तो भी अबर आती ऊपर बादल इन्हों खड़े तो खड़े जाती चले तो चलते इनको साया करते रहता। और शक्के सदर का एक वाक्य पेश आए हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए सीना को चाक करके सीना को निकाले धोए उसको अंदर रखे ये वाक्य का भाई उन्हें देख दिए घबरा गए हजरत हलीमा सादिया की पसार को बोले दौड़ कर आगे देखी सही सारी नहीं हुजूर ऐसा बोल के आए थे गलती करे मुझे को अपने बचपन के इसमें बोल दे तो लेकर गए डर गए ले जाकर मक्के को वापस जाकर उनके असल अम्मी अब्बा के पास लेकर आए। अजीब बात छः साल की उम्र हुजूर अलैहिस्सलाम हजरत आमिना मदीना मुनव्वरा को जाकर एक सफर में वापस आते वक्त रास्ते में अम्मी का इंतकाल हो गया अबुआ नामी जगह में अम्मी का इंतकाल। अब सहारा कौन अब्बा ने अम्मी दादा दादा पहले से बहुत शफ़ाफ़त करते थे अब और ज़्यादा केयर लगे थे दो साल वो साया भी सर से गया। अब
वो ना हो चचा, चचा के जिम्मे भी केयर आउट में देकर गए थे दादा। वो चचा ऑलरेडी उनके अपने फैमिली को देखने चलते बस गए थे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा अबू तालिब के पास रहकर खुद क्या करते थे, मजदूरी करते थे, लोगों की बकरियों को चराने का काम, जाकर चरा के आना मजदूरी करते थे, खुद किसी के ऊपर बोझ नहीं बनना चाहते थे, वो देखे समझ गए। फिर उसके बाद चचा के साथ जरा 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 बोल के तिजारत में जाने लगे। नबी अलैहिस्सलाम का एक ब्रांड बन गया। क्या ब्रांड बना? फ्लिपकार्ट में, अमेजान में, ऐसे ऐसे इसमें खरीदते हुए लोग फखर महसूस करते, लेना तो मान लेना, एक दुकान में छोटे दुकान में जाकर एक चीज़ ले ली, ले लेना तो अरे नहीं ये नहीं ना वो लेना था ना, वापस गए तो हमारे मुसलमान हरगिज नहीं वापस सच नहीं। घंटा घंटा लड़ने के वास्ते तैयार, पूरी गालियां बनने तैयार, शरीयत का हुक्म वापस ले लेना, डैमेज नहीं समय तो ले लेना, उसके लिए तैयार थी। फ्लिपकार्ट वाला ले लेता, अमेजान वाला ले लेता, उन्हें वादा करके बनता 15 दिन वापस करें जा पैसे तुम्हारा भूखा पहुंचा जाएगा। लोग मर मर के लेते, एक ब्रांड बन गया पूरे आलम के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर। वो ब्रांड हमारे नबी जैसे, हमारे नबी जब लोगों की मजदूरी करे, जब खुद तिजारत करे, बिजनेस करे, दो बेटा लाया अल्लाह के नबी को, असादिक अल्लमीन, सादिक अल्बाद अल्लमीन, सच्चे अमानतदार, पूरे मक्के वाले 100% समझ के इन्हों बोले तो सच्चे अमानतदार हैं। ये ब्रांड अल्लाह के नबी का बन गया। आज मुसलमान का जीवन के अंदर यही रौनक है। बात इधर उधर चली जाती है, अल्लाह ताला से दुआ है जो नबी अलैहिस्सलाम की बाबर का सीरत हम शुरू किए हैं, रोज़ रोज़ उससे मिलने वाली बरकत को हम हासिल करते रहें, यानी रूहानी बरकत की, अखलाकी आमाल बरकत की अल्लाह ताला हमको हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।